आई कैसे बनते हैं और मैं पकड़ता हूं और ये भाई जी से मिलते हैं और ये कितने किलोमीटर तक दिए क्रेडिट वेलकम मैं देता बात

अजून ते आपल्याला अटक काय नाही केली हे रुग्णाला दाबण्याचा दा प्रयत्न केला तुम्ही अटक केलेल्यांमध्ये सगळे बंदापूरचे कसे निघाले एखादा कल्याणचा एखादा अंबरनाथचा एखादा तुला ठाण्याचा मुलीचा अडकडा असा तर ठीक आहे जेवढे आरोपी अटक केले ते सगळे बंदापूर आहे तो कोर्टाने विरोध केला बंदरा महाविकास आघाडीचा त्यामुळे तो कोर्टानं महाविकास आघाडीला तक्रार दिली असं जनतेने रस्त्यात बंद केला असता दोष कोणाला दिला असता तुम्ही शेवटी जनता सार्वम म्हणजे जनतेचीच ताकद आहे अरे बदनापूरला जे आंदोलन झालं त्यांचे डोळे बंद करू नका बाहेरची लोक होतो विद्रोह झाला महाराष्ट्रासाठी फार धोकादायक आहे अशी परिस्थिती आता महाराष्ट्रात कुठेही निर्माण होऊ शकते झालेलं आहे लोकांना कळलंय की आपल्याला रस्त्यावर येण्याशिवाय पर्याय नाही तरच ना सरकार दुखेल असंवेदनशील सरकार अशी आता या सरकारची ओळख झालेली भेट घ्यावी अशी वाटत नाहीये तुमच्या घरी कोण गेलं नाही सरकारचा मायेचा हात त्यांच्या डोक्यावर आश्चर्य नाहीये का नहीं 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 नहीं। नहीं नहीं नहीं। एक एफ आय आर घेतली जाते दुसरी एफ आय घेतली जात नाही हे आश्चर्य नाही का त्या लहान पोरीला जागेवर नेऊन तिला के एक्सपोज केलं जात कधीही निर्भया केस मध्ये सांगितलेलं आले की कुठल्याही व्यक्तीला एक्सपोज करू नका त्याची ओळख होऊ देऊ नका तुम्ही त्यांना शाळेत घेऊन जाता बलात्कार कुठे झाला कसा झाला काय झाला त्या पालिकेच्या मनावर परिणाम नाही होणार चाइल्ड साइकोलॉजी मध्य लिखा है अशा प्रकार का जो सेक्सुअल असोल्ट हो तो बाई वीस वीस वर्ष जवर जवर मन गुना सारी तो उसके लिए महाराष्ट्र बंद का आह्वान महाविकास आघाड़ी ने दिया था मगर अफसोस मगर अफसोस के साथ कहना चाहता हूं कि महाविकास आघाड़ी क्योंकि जनता का पूरी तरह समर्थन था मगर कुछ लोग जो महाराष्ट्र की सरकार है भाजपा और महायुति नहीं चाहती कि कुछ क्या नाम है उनके खिलाफ प्रदर्शन हो कोई आंदोलन हो ये लोगों की आवाज को दबाना चाहती है इसलिए कुछ लोगों को कोर्ट में भेज के हाईकोर्ट ने जिस तरह का फैसला लिया और बिल्कुल भी मौका नहीं दिया कल जो शाम को फ्राइडे के दिन आज शनिवार है आज के दिन मोर्चा था मौका नहीं दिया कि हम सुप्रीम कोर्ट जा सके या कहीं जा सके ये जनता की आवाज को दबाने की कोशिश की गई है कोई तो प्लेटफॉर्म चाहिए जहां पर लोग अपनी आवाज अपना गुस्सा निकाल सके सरकार पूरे देश में विफल हो चुकी है हर मुद्दे पर विफल हो चुकी है जो लोग बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा देते दे थे आज बेटियों की असमत यहाँ पर इज्जत जो है महफूज नहीं है और हर मामले में किसानों किसानों के मामले में मजदूरों के मामले में दलितों के मामले में पिछड़ों के मामले में हर जगह पर सरकार पूरी तरह से विफल हो गई है और जिस तरह अंग्रेज अंग्रेजी हुकूमत जिस तरह लोगों को दबाने का काम करती थी उसी प्रकार ये भाजपा की सरकार केंद्र में भी और राज्य में भी लोगों की आवाज को दबाने की कोशिश कर रही है इसलिए सत्य और अहिंसा के मार्ग पर मुझे गांधीवादी की विचारधारा से हम रखते हैं तो कांग्रेस के आज जो नाना पटोले आपका जो सवाल था आए या थाना में तो उन्होंने गांधी उद्यान में महात्मा गांधी के पुतले के नीचे बैठकर मुखा आंदोलन किया कोर्ट के फैसले की हम बिल्कुल इज्जत करते हैं लेकिन यह जरूरी नहीं कि हम कोर्ट का फैसला माने क्योंकि यह मेरी अभियुक्ति की आजादी है यह लोकतंत्र के ऊपर हमला है अभिव्यक्ति की आजादी के ऊपर हमला है अगर सरकार इसी तरह काम करते रहेगी तो इनका उद्रेक इतना होगा कि जो हाल श्रीलंका का हुआ बांग्लादेश का हुआ वही हाल भारत का ना हो जाए इसलिए ये सरकार को होश में आना चाहिए और नैतिकता के आधार पर सबसे पहले तो देवेंद्र फडणवीस को राजीनामा देना चाहिए उनका होम डिपार्टमेंट पूरी तरह से विफल हो चुका है